Good morning, students of class 6. Today we are going to read the poem Daffodils, which are based on the beauty of the nature. The poet describes the beauty of the nature with daffodils. Let's start the poem. So, firstly, let me summarize you with the poem. The poet, a nature lover. जो पोइट है वो नेचर लवर है, वॉज एंथ्रिल्ड बाय द ब्यूटी ऑफ डैफोडिल्स वाइल ही वॉज वॉकिंग अलॉन्ग अ लेक. तो एक बार वो लेक से ही वॉज वॉकिंग अलॉन्ग अ लेक, वहाँ वो डैफोडिल्स को देखते हैं, डैफोडिल्स की ब्यूटी को देखते हैं जो उनको बहुत पसंद आती है. तो वो अपनी फीलिंग शेयर करते हैं, अपनी ऑब्जर्वेशन बताते हैं जो कि स्ट्रेस्ड है बहुत दूर तक. द साइट ऑफ द डैफोडिल स्विंग in the breeze leaves an indelible mark on him. The poet treasured this experience, which lifted his spirits whenever he felt lonely. Now, read this poem about how the poet feels in the midst of the nature. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. Daffodils are the flowers beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. तो पोइट डिस्क्राइब करते हैं कि जो डैफोडिल्स है, एक बार वो अकेले घूम रहे होते हैं, वहाँ वो देखते हैं कि बहुत सारे डैफोडिल्स उनको एक साथ दिखाई दे रहे हैं जो कि बिसाइड द लेक, लेक के पास है, विनीथ द ट्रीज एंड फ्लटरिंग एंड डांसिंग. वो ऐसे लग रहे हैं जैसे कि तेज हवा से वो डांस कर रहे हैं. कंटिन्यूस एज द स्टार्स दैट शाइन, बिल्कुल स्टार्स की तरह से जो एकदम शाइन कर रहे हैं. एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे, दे स्ट्रेच इन नेवर एंडिंग लाइन, और वो इतनी दूर लाइन तक फैले हो जिसका कोई अंत ही ना हो. अलॉन्ग द मार्जिन ऑफ अ वे 10,000 सॉ आई एट अ वन ग्लेंस, उन्होंने एक ही बार में जैसे 10,000 डैफोडिल्स देखे हों. टॉसिंग दियर हेड्स इन स्प्राइटली डांस, जैसे कि वो अपना सर हिला रहे हों, मानो डांस कर रहे हो. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling wave in a glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. तो डैफोडिल्स एक वेव है जो कि वेव में वो डांस कर रहे हैं अपने उल्लास के साथ. पोइट है जो कि उनकी कंपनी को बहुत हैप्पीली एंड चेयरफुली वो उनको एंजॉय कर रहा है. आई गेज्ड एंड गेज्ड बट लिटिल थॉट, वो वहाँ उसको घूरे जा रहा है बट लिटिल थॉट, उसके माइंड में एक लिटिल थॉट चल रहा है. वॉट वेल द शो टू मी हैड ब्रॉट, फॉर ऑफ्ट वेन ऑन माई काउच आई लाई in vacant or in pensive mood, the fleshy upon that inward eye, which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills and danced with the daffodils. For oft it means अक्सर, when on my couch I lie, जब वो अपने सोफे पर लेटे हुए होते हैं, in vacant or in pensive mood, like thoughtful mood में, जैसे कि वो कुछ सोच रहे होते हैं. दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आइज़, उनकी आइज़ के सामने एक इमेजिनेशन चलती है, उनके माइंड में एक इमेजिनेशन चलती है, विच इज़ अ ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड, जो कि एक एक्सट्रीम हैप्पीनेस देती है जब वो अकेले होते हैं. एंड देन माई हर्ट विथ प्लेजर फिल्स, उनका हर्ट एक फिल हो जाता है एक प्लेजर से. एंड देन डांस विद द डैफोडिल्स, और वो जो कि डैफोडिल्स के साथ डांस करने लगते हैं, और वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाते हैं अपनी इमेजिनेशन के साथ कि जैसे मानो डैफोडिल्स की तरह ही वो डांस कर रहे होते हैं.